गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई होप यू ऑल आर फिट एंड फाइन. एज यू नो वी हैव कंप्लीटेड रीडिंग ऑफ चैप्टर 2 फर्स्ट एंड सेकंड. टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट चैप्टर 3. नेम ऑफ द चैप्टर इज ईदगाह. ईदगाह, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ईदगाह? A place set apart from public for public prayers. एक ऐसी place जो set की जाती है जहाँ पे public prayer कर सकती है ईद के occasion पर. ठीक है, that is the meaning of ईदगाह. A full 30 days after Ramzan comes. Ramzan, you know what is the meaning of Ramzan? 9 months of the Islamic calendar, a month of fasting for worshippers. जब worshippers 9 months के लिए fasting करते हैं, ठीक है? तो it was a day after 13 days, Ramzan's comes. It was a glorious morning. The village was agog with excitement. ये बहुत glorious मॉर्निंग थी, सभी बहुत खुश थे और ऑल द पीपल इन द विलेज आर वेरी एक्साइटेड. सभी बहुत एक्साइटेड भी हैं. पीपल वर गेटिंग रेडी टू गो टू ईदगाह, है ना? दे ऑल वर एक्साइटेड टू गो टू ईदगाह कि हम ईदगाह पे जाएंगे. बट द हैप्पीएस्ट ऑफ ऑल वॉज हामिद. हामिद मेन कैरेक्टर है इस चैप्टर का एंड ही वॉज हैप्पीएस्ट ऑफ ऑल. वो सबसे ज्यादा खुश है. अ लिटिल बॉय of 4 or 5 and his age was between 4 or 5 and he was an orphan. Who is orphan? Whose parents has died. And an orphan hai wo. He lived with his grandmother, apni grandmother Amina. What is the name of his grandmother? Amina. Apni grandmother ke saath reh raha hai and slept in her protective arms. Unke saath hi wo sota hai. Thinking that his father would come back with bags full of money and his mother would be back from heaven with beautiful gifts. Hope is wonderful thing and child's hope. And he believed that his father and his mother would come back. है ना? उसे ऐसे लग रहा है, वो होप करता है, वो उम्मीद करता है कि उसके पेरेंट्स वापस आ जाएंगे हेवन से, है ना? और they would bring beautiful gifts for him, ke mere liye acche gifts leke aayenge. And he had a hope, and hope is a wonderful thing for a children. Is umeed ke upar wo soch raha hai ki wo aayenge, Eid wale din aayenge. And he was very very happy, bahut khush hai ye soch ke. Poor Amina sat in her hovel. What is the meaning of hovel? Hovel meaning a small dirty house, chota sa ghar jo bahut ganda bhi hai. जो अमीना है, मतलब उसकी ग्रैंड मदर है, वो अपने रूम में बैठी है एंड क्राइड, वो रो रही है. इट वाज ईद, ईद थी. शी डिडंट हैव अ ग्रेन ऑफ फूड इन द हाउस. हाउस में खाने के लिए कुछ भी नहीं. दे हैड नथिंग टू ईट. शी वाज फिल्ड विद ग्लूम. ग्लूम मींस सैडनेस. बहुत सैड है वो. शी वाज वेरी सैड एंड डिसअपीयर, मीनिंग ऑफ डिसअपीयर विद कंप्लीट लॉस ऑफ होप. शी डिडंट हैव एनी होप. She was filled with gloom and despair when Hamid entered the hut. And then Hamid came and said, "You must not worry, Amma. Tension लेने की कोई बात नहीं. I will bag before anyone else. मैं जल्दी वापस आ जाऊंगा और खाने के लिए भी कुछ ले आऊंगा. Amina felt a tightening around her heart. उसे बहुत ज्यादा सफोकेशन हो रही है ना, बहुत ज्यादा टाइटनिंग फील कर रही है वो अपने हार्ट हार्ट के अराउंड. टेंशन हो रही है उसे, है ना, कि घर में खाने के लिए कुछ नहीं. बट विल वी डू नाउ, क्या करेंगे? बट विल वी ईट, क्या खाएंगे? अदर चिल्ड्रन वर ऑल गोइंग विद देयर फादर बट हमीद हैड नो वन टू अकॉम्पनी हिम. ऑल द चिल्ड्रन इन द विलेजेस आर गोइंग विद देयर पेरेंट्स. वो पेरेंट्स के साथ जा रहे हैं एंड हमीद वॉज गोइंग अलोन.
है ना, इसके साथ सोए भी नहीं. He had no shoes, had to walk 3 miles. पहनने के लिए कोई शूज नहीं और 3 miles दौड़ना है उसने. And he would get blisters. Blisters होते हैं swelling on the skin caused by friction or burning. धूप इतनी ज्यादा है, नंगे पांव चल के फ्रिक्शन के साथ, धूप के साथ उसके जो ब्लिस्टर इन्फेक्शन हो गई, ब्लिस्टर्स हो गए, स्वेलिंग हो गई पांव के ऊपर. देयर वर ओनली 8 पैसे इन द हाउस. घर में 8 पैसे ही थे. Sorry for inconvenience, beta. Next, where would be? Yes. घर पे सिर्फ 8 पैसे ही थे and 3 in Hamid's pocket. 3 पैसे तो हामिद के पॉकेट में थे और जो 5 थे वो अमीना की पाउच में रखे हुए थे उसने. The villagers started for the fair. Na, villagers ne jana start kar diya. Villagers ne jana start kar diya. Fair mein Hamid was walking alone with other children. Uske saath uske friends hain, hai na, aur bacche hain. Why were they walking so slowly? Yes. अब क्या हुआ कि उनके पास सिर्फ घर में कितने हैं? 8 पैसे ही हैं. हामिद के पॉकेट में 3 हैं, 5 अम्मा के पास हैं. The villagers started for the fair. Villagers ने जाना स्टार्ट कर दिया. Hamid was walking along with other children. दूसरे बच्चों के साथ वो जा रहा है. Why were they walking so slowly? है ना, वो बहुत स्लो चल रहे हैं सारे. Whatever caught their eyes, they have stand and gave back in a wonder. जो भी रास्ते में आता बहुत सारे शॉप्स थी एंड दे स्टॉप देयर एंड स्टार्टेड वाचिंग. देखना स्टार्ट कर देते उन शॉप्स को. हमीद फेल्ट ही हैड विंग्स ऑन हिज फीट. और उसे क्या लग रहा था कि उसके पांव के नीचे तो विंग्स लगे हैं. बस उसने कहीं पे भी नहीं रुकना, उसने बस इधर उधर ही देखना है कि उसने सीधा जो उसने सोचा हुआ उसने वही करना है. सडनली दे कुड सी द ईदगाह, है ना. फिर वो वहां पे बहुत सारे लोग बैठे हैं, उनको देखना वो स्टार्ट कर देते हैं. देयर वर सो मेनी रोज अपॉन रोज ऑफ वर्शिपर्स एज फार एज आईज कुड सी स्पेलिंग विल बियॉन्ड द मॉस्क पोडियम. ठीक है, अब क्या हुआ कि वहां पे बहुत सारे वर्शिपर्स बैठे थे, है ना. सभी मॉस्क में जितनी भी कोर्टयार्ड थी वो सारा फील्ड था एरिया. हियर नीदर वेल्थ नॉर स्टेटस मैटर्स बिकॉज इन द आईज ऑफ इस्लाम ऑल मेन आर इक्वल. किसी के पास अगर पैसा है, अगर स्टेटस भी है तो वो मैटर नहीं करता. बिकॉज इन द इस्लाम ऑल मेन आर इक्वल. सभी बराबर हैं, सब एक साथ रोज में बैठे हुए हैं, उनकी तरफ वो देखते हैं. द प्रेयर्स वर ओवर, प्रेयर हैज डन. मेन एम्बैरेस्ड ईच अदर, एक दूसरे को गले मिलना स्टार्ट कर दिया. दे डिसेंडेड ऑन द स्ट्रीट शॉप्स, मेरी-गो अराउंड, वुडन हॉर्सेस एंड कैमल्स सस्पेंडेड ऑन रोड्स एंड द टॉय वेंडर्स. अब क्या हुआ, सभी लोग स्वीट की तरफ जा रहे हैं, मैरी गो अराउंड जा रहे हैं. वुडन हॉर्सेस जो हैं उनको देख रहे हैं, कैमल्स हैं रोड्स पे, टॉय वेंडर्स हैं, है ना, शॉप्स हैं. और हमें फ्रेंड्स महमूद, मोहसिन, नूरे एंड समीर रोड ऑन द कैमल. वो सभी कैमल के ऊपर बैठते हैं जो जिसके फ्रेंड्स के नाम है. एंड हॉर्सेस, हमीद स्टूड एट सम डिस्टेंस. लेकिन वो उनके पास नहीं जाता. ही क्रिएटेड
some distance from his friends, he couldn't waste one third of his treasure on an ordinary ride. और वो क्या सोच रहा है कि मैं अपना पैसा जो है उसको एक ordinary ride के ऊपर waste नहीं करूँगा. I will do something else. उसने कुछ और करना होगा, कुछ और सोचा होगा. Then the children bought clay coins and he looked at them with longing, hoping that he could carry them for a little while. सारे स्टूडेंट्स जो हैं, बच्चे जो हैं, they all were purchasing toys and he was looking at them and he was also thinking that he will take it from them and he will play. और वो क्या सोच रहा है कि मैं बाकी बच्चों से बोरो कर लूंगा और उनके साथ ही खेल लूंगा. After the toys, it was sweets. हमें toys के बाद वो स्वीट्स के पास चले जाते हैं. Hamid remained aloof. Now, what is the meaning of aloof? Aloof means not friendly or interested in other people. वो बिल्कुल भी friendly नहीं होता और interested भी नहीं होता. The boys bought sweets and teased Hamid. सभी क्या करते हैं? Sweets ले लेते हैं. लेकिन वो Hamid को teased करना, मजाक उड़ाना start कर देते हैं. The hardware shop that lay ahead had no attraction for the boys. They walked no except Hamid. अब क्या हुआ, एक हार्डवेयर शॉप आ गई. सो किसी ने किसी का भी शॉप के ऊपर ध्यान नहीं गया, लेकिन हामिद उसे देख रहा था. एंड उसका ध्यान कहाँ पे गया? अ पेयर ऑफ ट्रंक्स कॉट हिज अटेंशन. हिज ग्रैंडमदर डिडंट हैव वन. उसका ध्यान एक ट्रंक्स की तरफ गया. ट्रंक्स और बेटा जो हार्डवेयर का मतलब है, हार्डवेयर का मतलब यहाँ पे ये है कि उस शॉप में वो वाले टूल्स मिल रहे थे जो हम घर में और गार्डन में यूज करने के लिए यूज करते हैं. और टॉन्ग का मतलब होता है अ टूल विद मूवेबल आर्म्स. एक ऐसा टूल जिसमें मूवेबल आर्म्स लगी होती हैं जो एक दूसरे के साथ एंड पे ज्वाइंट होती है ना. किसी चीज को पिक करने के लिए वो यूज किया जाता है और उसका ध्यान उसकी तरफ जाता है. एंड क्योंकि उसकी ग्रैंडमदर के पास वो है. Each time she made chapati, she burned her fingers. जब भी उसकी मदर चपाती बनाती हैं, उनकी फिंगर्स जल जाती हैं. If we bought these stones, she would be happier. वो क्या सोच रहा है कि अगर अपनी ग्रैंडमा के लिए ये मैं ले जाऊंगा, she will be very happy. It had been useful item in the house. एक useful चीज रहेगी घर में लेके जाने के लिए. He asked the shopkeeper, and how much is this for? और वो क्या पूछते हैं कि कितने की है? He looked at the boy. Shopkeeper looked at the boy. This is no use to you. ये आपके चीज के लिए, ये आपके काम की नहीं. It's for sale. ये बेचने के लिए है. For it is of six पैसा. Six पैसे की है. Hamid heart sank. के तीन है, लेकिन पैसे six हैं. He picked up his courage. And said he picked up his courage and said firmly, "Will you take three?" और वो बहुत determination के साथ, courage के साथ कहता है कि मेरे पास तीन ही हैं. Will you take three? क्या आप ये तीन ले लोगे? And walked on. और वहाँ से चला जाता है. Afraid that the shopkeeper would scream at him. और डरता भी है कि मेरे पे चिल्लाएगा ना. Six थे, मेरे तीन ही थे. But the man called him back and gave him the tongs. और वो वापस आदमी उन्हें बुलाता है और उसे वो टॉन्स दे देता है. Hamid put it on और वो उसे उठा लेता है. In his shoulders like a gun, gun की तरह उठा लेता है. Filled with pride, बहुत pride feel करता है. And joined his friends. And he joined the company of his friends. Moshe said, "Why have you bought a pair of tongs? What will you do with it?" आपने ये क्यों परचेज किए? आप इसके साथ क्या करोगे? उसके दोस्त उससे पूछते हैं. Mahmud said, So you have made the tongs into a toy. अच्छा तो आपने इसको toy के लिए use करोगे आप इसे? Hamid replied, Why not? क्यों नहीं? If I hit your toys with it, they will all break. अगर मैं एक बार अपने इसके साथ आपके toys को hit कर दूं, तो वो टूट जाएंगे. Machine said, Thought of a new way to taunt Hamid. और जो मोहसिन है उसे टॉन्ट करने की कोशिश करता है. Your tongs will burn its nose in the every five. Your tongs will burn its nose in the fire every day. ये तुम्हारे tongs हैं, ये जो इसका nose है, इसका nose जल जाएगा fire में, आग में, daily जल जाएगा. Hamid had a quick reply. और Hamid उसे क्या answer करता है? Only the brave bear jump into the fire. जो brave होते हैं, उनमें हिम्मत होती है आग में चले जाने की. The three boys were utterly squashed. Hamid had won the feat. ऐसे उनकी बहस चलती रहती है और हामिद उनको बहस में अपने बराबर खली नहीं देता. None of the boys could dispute the fact. कोई भी बहस नहीं करता.
हामिद ड्यूटी वॉज द हामिद्स बाय वॉज द बेस्ट. सभी अग्री कर जाते हैं कि हामिद ने जो खरीदा इट वॉज द बेस्ट. द रिस्पेक्ट दैट विक्टर कमांडर फ्रॉम द वैंक्विश्ड वॉज पेड टू हामिद. एक रिस्पेक्ट जो एक जीता हुआ पर्सन दूसरों को विक्ट्री को मिल जाती है, जो रिस्पेक्ट वो रिस्पेक्ट उसे मिल रही थी. किससे मिल रही थी? द डिफीटेड वंस, जो हार चुके थे बहस में. द अदर्स हैड स्पेंट, जो दूसरे थे उन्होंने 16 पैसे वेस्ट कर दिए थे, लेकिन कुछ भी वैल्यूएबल थिंग्स नहीं खरीदे. वर्थ वाइल का मीन्स कुछ भी वैल्यूएबल नहीं खरीदा. पीस टॉक्स बिगेन, ठीक है. ईच ऑफ द बॉयज बिगेन टू स्ट्राइक द डील विद हामिद. मोशिन सेड लेट मी सी योर डॉन्ग्स. फिर मोशिन बोलता है कि मुझे भी दिखा दो अपने डॉन्ग्स. यू कैन कैरी माय टॉय, आप मेरे टॉय उठा लो. हामिद हैड नो ऑब्जेक्शन, उसे कोई प्रॉब्लम नहीं थी. वो एक्सेप्टिंग सच टॉन्ग्स, उसने दिखा दिया. The tongs gradually passed from one hand to another while Hamid was allowed to handle the toys. अब क्या हुआ? उन्होंने आपस में एक्सचेंज कर लिया. सभी उसका टॉय देखने लगे. वो उनके टॉयज देखने लगा. Hamid's tone was conciliatory. Conciliatory का मतलब होता है making angry people calm. और जो हामिद की टोन थी, सभी की टोन, जो हामिद की टोन थी, बात करने का तरीका था, उसने सभी को बहुत कॉन्सिलेटरी बना दिया था, क्योंकि सब काम हो गए थे. इट वॉज ओनली टीजिंग यू, आई वॉज कि हम आपको सिर्फ मजाक कर रहे थे. देयर इज नो कंपैरिजन बिटवीन दीज प्लेन स्टील टोंग्स एंड योर ब्यूटीफुल टॉयज. और हामिद ने क्या बोला कि मैं सिर्फ आपको मजाक कर रहा था, आपके टॉय में और मेरे टोंग्स में कोई कंपेरिजन ही नहीं है. But the boys were not convinced. लेकिन वो boys फिर भी नहीं माने. Nobody is going to bless you for bringing these toys, cried Mohsin. Mohsin ने क्या आंसर किया कि जिसके लिए भी तुम ये लेके जा रहे हो वो तुम्हें blessings नहीं देगा. Hamid had to accept that none of the boys' mother would be as glad as to see the tongs as his grandmother would be to see the tongs. लेकिन Hamid ने इस चीज को accept कर लिया था कि इन बॉयज में से किसी की भी मदर इतनी खुश नहीं होगी जितनी ग्रैंड मदर मेरी इन टॉन्ग्स को देख के खुश होंगी, क्योंकि उन्हें नीड है इस चीज की. महमूद वॉज हंग्री एंड टुक आउट सम बनानास हिज फादर हैड गिवन हिम. महमूद बहुत भूखा था, उसने वो बनानास उठाए जो उसके फादर ने दिए थे. ही शेयर्ड देम ओनली विद हामिद, सिर्फ हामिद के साथ शेयर किए. व्हाइल अदर्स स्टार्टेड स्टेयर्ड विद देयर माउथ वाटरिंग, सारे उनकी तरफ देख रहे हैं. That was the glory of the tongs, you know? इतनी value थी tongs की कि tongs देखने उसने बनाना भी share किया, दूसरों के साथ share नहीं किया. By 11 o'clock there was excitement in the village as the revelers were coming home. Revelers का मतलब a group of people having fun in a noisy way. सभी लोग देख रहे थे कि सभी वापस आ रहे थे enjoy करके. On hearing Hamid's voice, Amina rushed forward and picked him up. जैसे ही हामिद की वॉइस उसकी अम्मा सुनती है, she came out from the house. When she spotted the tongs in his hand, she was taken aback. जैसे ही वो tongs देखती है और वो एकदम पीछे हो जाती है. Where did you get it from? कहाँ से लेके आई? I bought it. उसने क्या बोला? मैंने खरीदे हैं. For how much? कितने के? For 3 paise. Amina grew angry. वो गुस्से हो जाती है. What a stupid boy! कितना बेवकूफ लड़का है ये. It is almost noon and he hadn't eaten anything. शाम हो गई लेकिन कुछ नहीं खाया. In the entire fair, couldn't you find anything better than these trunks? What will you do with it? है ना, उसकी मदर कहती है कि इन trunks के अलावा तुम्हें कुछ भी नहीं मिला, इनके साथ अब क्या करोगे? Hamid said meekly. Hamid ने क्या बोला? You burn your fingers. When you make chapati, जब आप चपाती बनाते हो आपके fingers जल जाती हैं. That's why I bought. इसलिए मैंने आपके लिए purchase की. The old woman's temper changed into love. उसका गुस्सा बिल्कुल love में change हो गया. What concern of others? What a big heart. The poor boy. और उसका वो उसको उसका कितना बड़ा दिल है ना, कितना ये दूसरों के लिए concerned है, कितनी फिकर करता है. How he must have suffered seeing other buying toys and sweets. और सोचने लगी कि इसने कितना फील किया होगा जब बाकी बच्चे टॉयज खरीद रहे थे. Even at the fair, he thought of only his grandmother. वो फेयर में भी अपनी ग्रैंड मदर के बारे में सोच रहा था. She broke down. रोने लग जाती है. The old woman Amina became Amina, the little girl
Large tears fell from her eyes while Hamid comforted her. आंसू आने शुरू हो जाते हैं और वो रोना स्टार्ट कर देती है, वो उन्हें कंफर्ट करता है. हमीदा द चाइल्ड वॉज प्लेइंग द रोल ऑफ हमीद द ओल्ड मैन. जो हमीद होता है वो एक चाइल्ड था लेकिन वो ऐसा रोल प्ले कर रहा था एक ओल्ड मैन की तरह. अमीना बिसेज्ड अल्लाह ब्लेसिंग ऑफ हर चाइल्ड. डिस्ट्रीज मतलब आज पूछती हैं गॉड को इसे ब्लेसिंग दो. हाउ वुड हमीद अंडरस्टैंड व्हाट वाज गोइंग ऑन इनसाइड हर. और वो क्या सोच रही है कि मैं कैसे समझाऊं कि जो मैं उसके बारे में सोच रही थी, उस ग्रैंड मदर उसके बारे में सोच रही थी. दिस इज द होल चैप्टर कि कैसे जो वो बॉय था रादर देन बाइंग टॉयज ही वुड वांट अ यूजफुल थिंग फ्रॉम हिज ग्रैंड मदर. कि कैसे एक जो वैल्यूएबल चीज थी उसने वो खरीदी रादर देन वेस्टिंग मनी ऑन अदर टॉयज. उसने दूसरी बच्चों की तरह उनको देख के उनकी तरह पैसे वेस्ट नहीं किए. अगर कुछ लिया तो अपने ग्रैंड मदर के लिए लिया, है ना. वो सोच सकता था, उसका माइंड डाइवर्ट हो सकता था जब वो अपने दोस्तों को देख रहा था कि कोई एंजॉय कर रहा है, कोई क्या खा रहा है, लेकिन उसने ऐसा कुछ नहीं सोचा. He was just thinking about his grandmother. वो सिर्फ अपने ग्रैंड मदर के बारे में सोच रहा था. वो अपने लेवल के बियॉन्ड नहीं जाता, है ना. जो है जितना उसके पास है एंड ही वॉज हैप्पी विद दैट. उसके साथ भी खुश था, उसी में ही अपनी फैमिली को खुश रखना चाहता. क्लियर बेटा, सभी को समझ आया? यस बेटा, गिव मी रिस्पॉन्स. सभी को चैप्टर समझ आया? Yes, ma'am. Unmute yourself. Yes, ma'am. Clear हुआ बेटा सभी को? Yes, ma'am. क्या समझाया चैप्टर पढ़ के? Yes. मैम, हमें मनी सोच समझ कर खर्च करनी चाहिए. कैसे? लाउड घटेंगे थोड़ा. क्या समझ आया? मैम, हमें दूसरों की केयर करनी चाहिए. यस. और वी शुड ऑलवेज बी हैप्पी इन विच व्हाट वी आर पोजेसिंग. जो है जितना है ट्राई टू बी हैप्पी, उतने में ही खुश रहने की कोशिश करो. यही सीखा ना? Yes, ma'am. हाँ जी बेटा. और जो वो हमीद था वो क्या कर सकता था? वो दूसरे बच्चों की तरह, है ना, अपने पेरेंट्स से डिमांड भी कर सकता था, जिद कर सकता था कि मुझे भी इतने पैसे दो, मैंने भी ये सब करना है. लेकिन उसने ऐसा नहीं किया. क्यों? बिकॉज ही वॉज थिंकिंग अबाउट हिज ग्रैंड मदर. ही न्यू द कंडीशन ऑफ हिज फैमिली. उसे लेवल अच्छे से पता था, फाइनेंशियल कंडीशन उसे अच्छे से पता थी. He hadn't eaten anything. उसने कुछ नहीं खाया. क्यों? Because he knew about the suffering of his grandmother. उसके suffering को उसको अच्छे से पता था. इसके questions जो आपके second poem थी उसके questions भी आपको share किए जाएंगे. उसके बाद इस chapter के questions आएंगे. तो बेटा सही बच्चों, बेटा अपनी attendance लगवाओ. जिसका मैं नाम लूंगी उस present में. First is Manjot Kaur, 2486. Seven, ma'am. Next, Prince. Prince, beta, apni ID batao. Prince.
पायल पायल बेटा अपनी आपकी आईडी मैम आईडी बेटा 2016 2016 ओके इकबाल सिंह प्रेजेंट अर्शवीर कौर प्लस राजवीर कौर नेक्स्ट गोविंद साही प्रेजेंट मैम दिलप्रीत कौर 2669 प्रेजेंट मैम हर्षप्रीत सिंह 2663 नेक्स्ट है मनपिंदर कौर आईडी 1839 यस मैम नेक्स्ट है महकनूर कौर नूरप्रीत कौर 218 ऋषभ यादव प्रेजेंट मैम शुभाना प्रेजेंट मैम शुभाना आईडी 20 प्रेजेंट मैम ओके बेटा बेटा प्रिंस आपने बेटा अपनी आईडी नहीं बताई मुझे मैं 2169 2169 हाँ जी 2169 बेटा जब आप एंटर करते हो ना अपना नाम लिखते हो तो एक तो अपना पूरा नाम लिखा करो विद सीन गौर कौर और अपनी आईडी भी मेंशन किया करो मुझे पूछनी ना पड़े ओके मैम ठीक है आप नेक्स्ट मीटिंग आपकी फ्राइडे होगी बाकियों को भी बोलोगे अटेंड करें सभी कि मैम ओके बेटा गुड बाय टू ऑल किसी को डाउट है तो बेटा पूछो यस बेटा मंजूर बोलो मैम आपने चैप्टर 2 की क्वेश्चन से सेंड कर दिए थे नहीं नहीं बेटा किए नहीं सेकंड के अभी करने हैं ठीक है ओके मैम और यस मैम और बच्चे कोई डाउट ओके बेटा तो मीटिंग खत्म कर रही हूँ मैं ठीक है नेक्स्ट मीटिंग में मिलेंगे फर्स्ट और नोटबुक्स अपने अच्छे से मेंटेन कर लेंगे सभी ओके बेटा गुड बाय टू ऑल थैंक यू